अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं एच क्रिएशन। तो दोस्तों, आज मैं दिखाऊंगा आपको अपने गाँव की खूबसूरती। तो चलें वीडियो की तरफ। मजा नहीं आ रहा है। रुकिए, जहाँ विलेज की खूबसूरती है वहाँ पर कुछ चीज़ें विलेज में ख़राब भी हैं, और इन चीज़ों के ख़राब हो जाने के पीछे भी एक देहाती ही का हाथ है। बगैर किसी इंतज़ार के चलते हैं खूबसूरती की तरफ। Something, but that you're up to something scandalous. Taste my bitter heart, you know it makes you blush. मजा नहीं आ रहा है। सजरा सवेरा मेरे तन भर से कचरा अंधेरा तेरी चलती है, कतरा मिला जो तेरे दर पर से। ओ मौला Put a lamb of money on my neck, gold money ring. Is my name